त्रिस्तरीय पंचायत के कार्यकाल को 2 वर्ष बढ़ाने की मांग को लेकर प्रतिनिधियों ने मुंशियारी में किया प्रदर्शन। उत्तराखंड में त्रिस्तरीय पंचायती का कार्यकाल 2 वर्ष बढ़ाने की मांग को लेकर आज पंचायत प्रतिनिधियों ने सड़कों पर उतरकर हुंकार भरते हुए मुंशियारी में प्रदर्शन किया। संगठन के प्रदेश अध्यक्ष जिला पंचायत सदस्य जगत मर्तुलिया की अगुवाई में उप जिलाधिकारी कार्यालय पहुंचे पंचायत प्रतिनिधियों ने कहा कि ग्राम पंचायत, क्षेत्र पंचायत तथा जिला पंचायतों में निर्वाचित होते ही पूरा देश कोविड-19 के संक्रमण से कराह रहा था। पंचायतों में नवाचार करने का सपना देखकर इन पदों पर आने के बाद 2 साल तक केवल कोविड-19 के फ्रंटलाइन स्वयंसेवी बनकर कार्य करते रहे। उन्होंने कहा कि पंचायत राज अधिनियम के अनुसार पंचायतों तथा उसकी उप समितियों का गठन नहीं हो पाया। पंचायतों की वार्षिक बैठकें भी नहीं हुई। उन्होंने कहा कि उत्तराखंड में कोविड-19 के संक्रमण के कारण पंचायतों के 2 वर्ष के कार्यकाल को मान्यता नहीं दी जा सकती। संगठन के प्रदेश अध्यक्ष तथा जिला पंचायत सदस्य मर्तुलिया ने कहा कि इस ज्ञापन के माध्यम से संगठन ने सरकार को सुझाव दिया है कि वह अध्यादेश लाकर पंचायतों के 2 वर्ष के कार्यकाल को बढ़ाने का रास्ता साफ करे। उन्होंने कहा कि उत्तराखंड में हर जिले में इस आशय का प्रस्ताव सरकार को भेजा जाएगा। इस दौरान बड़ी संख्या में क्षेत्रीय जनप्रतिनिधि भी मौजूद रहे। 26 मार्च से स्वास्थ्य केंद्र धारचूला में होगा गर्भवती महिलाओं का अल्ट्रासाउंड, सीएमओ ने दी जानकारी। सीएमओ पिथौरागढ़ हीरा सिंह ह्याकी ने धारचूला सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र में व्यवस्थाओं का जायजा लिया। इस दौरान उन्होंने बताया कि 26 मार्च से अस्पताल में गर्भवती महिलाओं का अल्ट्रासाउंड मानसरोवर क्लिनिक के डॉक्टर भट्ट दंपति के सहयोग से शुरू किया जाएगा। उन्होंने बताया कि अस्पताल में विशेषज्ञ चिकित्सकों की नियुक्ति भी होनी है, जिनमें से ऑर्थो सर्जन डॉक्टर पांगती के द्वारा पदभार ग्रहण कर लिया गया है। उन्होंने बताया कि विशेषज्ञ अन्य चिकित्सकों की भी अस्पताल में नियुक्ति होगी। इस दौरान चिकित्सा प्रभारी डॉक्टर एम.के. जायसवाल सहित अन्य स्टाफ भी मौजूद रहा। मैं टाइम पे आते रहता हूँ, लेकिन आज मेरा जो मेन उद्देश्य है यहाँ अल्ट्रासाउंड को संचालित करने का। यहाँ की गर्भवती महिला को यहाँ से वहाँ बहुत दूर जाना पड़ता है, तो उसकी सुविधा यहाँ हम प्रदान करने जा रहे हैं। इसलिए जो है कि जो मानसरोवर क्लिनिक में जो अल्ट्रासाउंड चलाते हैं उनके माध्यम से महीने में 2 हफ्ते 2 बार जो है यहाँ से अल्ट्रासाउंड करेंगे। देखो, अभी तो हमारे यहाँ एक ऑर्थोपेडिक सर्जन आया है, ठीक है। उस हिसाब से हम तैयारी करेंगे क्या क्या सुविधा दे पाते हैं वो, क्योंकि जो एक नंबर एक तो ओल्ड एज वाला है, और उस हिसाब से ऑपरेशन का क्या रहता है। फिर और टीम आ जाएगी ऑपरेशन के लिए, पूरी कंप्लीट टीम चाहिए हमें, एनेस्थीसिया वाला भी चाहिए, फिर और कौन कौन से डॉक्टर आते हैं उसके बाद हम अपनी तैयारी कर देंगे। राहुल गांधी को फंसाने का आरोप लगाकर कांग्रेस ने धारचूला गांधी चौक में फूंका केंद्र सरकार का पुतला। सूरत की एक अदालत ने मोदी उपनाम संबंधी टिप्पणी को लेकर कांग्रेस नेता राहुल गांधी के खिलाफ 2019 में दर्ज किए गए आपराधिक मानहानि मामले में गुरुवार को फैसला सुनाते हुए उन्हें दोषी करार देते हुए 2 साल की सजा सुनाई, जिसको लेकर कांग्रेस के कार्यकर्ताओं ने राहुल गांधी को सरकार के द्वारा झूठे केस में फंसाने का आरोप लगाते हुए ब्लॉक अध्यक्ष भूपेंद्र थापा के नेतृत्व में सरकार के खिलाफ गांधी चौक में प्रदर्शन करते हुए सरकार का पुतला फूंका। इस दौरान महिला जिला अध्यक्ष नंदा बिष्ट, प्रेमा कुटियाल, लक्ष्मी गुंजाल, जानकी गुंजाल, भुवन खरकवाल, सौरभ मर्तुलिया, ओपी वर्मा, रामू रोकाया, दीपक बिष्ट, अश्विनी नपलचाल, दिलशाद अहमद आदि मौजूद रहे। भाजपा सरकार द्वारा हमारे नेता राहुल गांधी जी के ऊपर बेवजह जो है इल्जाम लगाकर कोर्ट में जो है सजा देने का काम किया है। हम जो है इस धारचूला कांग्रेस कमेटी की ओर से इस जघन्य अपराध के बारे में जो है हम विरोध करते हैं, और घोर विरोध करते हुए आज देश में कोई भी बोल नहीं सकता है। ये लोकतंत्र में जो है लोकतंत्र की हत्या कर दी गई है, और लोकतंत्र बचाओ मोदी हटाओ का नारा आज देश में लागू हो गया है, क्योंकि हमारे नेता आदरणीय राहुल गांधी जी के ऊपर जो इन्होंने जानबूझकर केस लगाकर उनको जेल डालने का काम किया है। 2000 में आने वाले जो चुनाव है, लोकसभा के चुनाव है, उसके खिलाफ ये षड्यंत्र रच रहे हैं। इस षड्यंत्र के खिलाफ पूरे देश में इसका घोर विरोध होगा, और इसके साथ ही ये काला कानून लाने की कोशिश कर रहे हैं और लोकतंत्र की हत्या कर रहे हैं। इसका हम घोर विरोध करेंगे। शक्ति केंद्र दरकोट में बीजेपी ने आयोजित किया सम्मेलन। कार्यकर्ताओं ने बूथ स्तर पर संगठन को मजबूत करने का लिया संकल्प।
मुंशियारी मंडल के शक्ति केंद्र दरकोट में बीजेपी ने सम्मेलन आयोजित कर राष्ट्रपति के द्वारा बजट सत्र में दिए गए अभिभाषण पर चर्चा करते हुए बूथ सशक्तिकरण विषय पर कार्यकर्ताओं को विस्तृत जानकारी दी। प्रदेश कार्यकारिणी सदस्य रुद्र सिंह पंडा मुख्य अतिथि एवं एसटी मोर्चे के प्रदेश सचिव अधिवक्ता मनोहर दरियाल मुख्य वक्ता रहे। शक्ति केंद्र के कार्यकर्ताओं ने अतिथियों का फूलमाला पहनाकर पुष्पगुच्छ भेंट करते हुए स्वागत अभिनंदन किया। सम्मेलन में केंद्र व राज्य सरकार की जन कल्याणकारी योजनाओं को जनता तक पहुंचाने तथा संगठन को मजबूत करने का वक्ताओं ने कार्यकर्ताओं से आह्वान किया। इस दौरान बीजेपी के मंडल अध्यक्ष डॉक्टर दुर्गा प्रसाद, शक्ति केंद्र संयोजक लवराज रावत, प्रभारी दिनेश धपवाल, महिला मोर्चा मंडल अध्यक्ष मुन्नी देवी, महामंत्री रघुवर सिंह मरतोलिया, हयात राम, दीपू धपवाल सहित दर्जनों कार्यकर्ता मौजूद रहे। निदेशालय संस्कृति उत्तराखंड के द्वारा 1 माह के प्रशिक्षण के बाद जेती रामलीला मैदान में रंगारंग सांस्कृतिक कार्यक्रम हुए आयोजित। निदेशालय संस्कृति उत्तराखंड द्वारा आयोजित 30 दिवसीय प्रशिक्षण में गायन, नृत्य एवं वाद्य यंत्रों का गुर सीखने के बाद कलाकारों ने आज अपनी प्रतिभा का प्रदर्शन किया। सोका जनजाति के लुप्त हो रहे गीत संगीत पर कार्यक्रम प्रस्तुत किया। उत्तराखंड सरकार के संस्कृति निदेशालय उत्तराखंड द्वारा आयोजित 30 दिवसीय प्रशिक्षण में क्षेत्र के 57 युवक एवं युवतियों को सोका जनजाति पर आधारित गायन, नृत्य एवं वाद्य यंत्रों का प्रशिक्षण दिया गया। प्रशिक्षक हेमा भट्ट, बबलू भट्ट, गौरव कुमार, गगन द्वारा संगीत की हर विधा सिखाई गई। प्रशिक्षण में सीखी गई बारीकियों से लबरेज प्रशिक्षणार्थियों ने आज ग्राम पंचायत जेती के रामलीला स्टेज में मनमोहक सांस्कृतिक कार्यक्रमों की झड़ी लगा दी। क्षेत्र के दिवंगत लोक गायक गोविंद सिंह पंचपाल की धर्मपत्नी श्रीमती मोहनी देवी पंचपाल तथा दिवंगत लोक गायिका श्रीमती रीमा देवी के पति जवाहर राम ने दीप प्रज्वलित कर सांस्कृतिक कार्यक्रम का उद्घाटन किया। जोहार के स्वर के लेखक डॉक्टर एस पांगती के साथ ही क्षेत्र के दर्जनों लोक गायकों तथा रचनाकारों के नाम इस कार्यक्रम को समर्पित किया गया। प्रशिक्षण से नई विधाओं को सीखे कलाकारों ने लुप्त हो रहे गीतों को स्वर दिया। पिता तथा बेटी के बीच संदेशवाहक की भूमिका निभाते कव्वा पर आधारित गायन किया गया। लोक कलाकार लक्ष्मण सिंह पांगती लजबू के संचालन में हुए सांस्कृतिक आयोजन में दिवंगत लोक कलाकारों के परिजनों तथा प्रशिक्षकों को शॉल ओढ़ाकर सम्मानित किया गया। जिला पंचायत सदस्य जगत मरतोलिया ने संस्कृति निदेशालय उत्तराखंड द्वारा इस तरह के प्रशिक्षण आयोजित करने के लिए उनका आभार व्यक्त किया। इस दौरान जेती ग्राम प्रधान पुष्पा रावत, खसियाबाड़ा प्रधान संजय सिंह धामी, हरकोट के पूर्व प्रधान खुशहाल सिंह ज्येष्ठा, पूर्व कनिष्ठ प्रमुख हीरा रावत, पूर्व क्षेत्र पंचायत सदस्य नेहा पांगती सहित दर्जनों गणमान्य लोग मौजूद रहे। आदि कैलाश यात्रा में स्थानीय टैक्सी यूनियन को प्राथमिकता देने की मांग। आदि कैलाश टैक्सी ऑनर्स सोसाइटी ने एसडीएम को धारचूला में सौंपा ज्ञापन। केएमवीएन के द्वारा चलाए जाने वाले आदि कैलाश यात्रा को लेकर स्थानीय आदि कैलाश टैक्सी ऑनर्स सोसाइटी के द्वारा टेंडर प्रक्रिया पूरी होने के बाद यात्रा संचालन के लिए स्थानीय टैक्सी यूनियन के वाहनों को प्राथमिकता देने की मांग को लेकर उपाध्यक्ष हरि सिंह रायपा के नेतृत्व में जिलाधिकारी को संबोधित ज्ञापन उप जिलाधिकारी दिवेश सासनी को सौंपा। पदाधिकारियों ने बताया कि यूनियन के अंतर्गत 46 बुलेरो कैंपर वाहन 4x4 पंजीकृत हैं। उच्च हिमालय क्षेत्र में वाहन संचालन का लंबा अनुभव रखने वाले वाहन चालक भी उपलब्ध हैं। बाहर से आने वाले यात्रियों की सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए भी यूनियन को प्राथमिकता मिलनी चाहिए। इस दौरान विनोद सिंह गरब्याल, पुनीत सिंह कुटियाल, दीवान नबियाल, प्रशांत सिंह गरब्याल, नवीन सिंह, सुमित गुंजाल आदि मौजूद रहे। सरकार के द्वारा 1 साल बेमिसाल कार्यक्रम को लेकर धारचूला में कांग्रेस ने बीजेपी सरकार पर किया हमला। बोले 1 साल रहा निराशाजनक, जनता रही परेशान। कांग्रेस के प्रदेश सचिव नेत्र कुंवर, ब्लॉक अध्यक्ष भूपेंद्र थापा के नेतृत्व में आज पीडब्ल्यूडी गेस्ट हाउस में कांग्रेस के कार्यकर्ताओं ने पत्रकार वार्ता की। इस दौरान बीजेपी पर हमला करते हुए कांग्रेस के नेताओं ने कहा कि 1 वर्ष का कार्यकाल पूरी तरह से विफल रहा है, जिसका सरकार जश्न मना रही है। जग जाहिर चीजें हैं, महिला उत्पीड़न हो गया, विफलता उनके द्वारा है, बेरोजगारी,
सिलेंडर का आज आप देख सकते हैं, महिलाएं आज इतनी परेशान हैं। आज किचन का हर एक जो खाद्य सामग्री है वो इतना महंगा हो चुका है। आप भले वो तेल लें, आज वो नमक एक छोटी सी चीज़ है जो बहुत ज़रूरी है, वही उसका ही दाम इतना बढ़ चुका है। जैसे एक साल बेमिसाल, आप बताइए कि एक सालों में इतनी विफलताएं हैं, अगर गिनाएंगे तो शाम हो जाएगी। आप पूरी जग जाहिर चीज़ें हैं कि एक साल में जो इनका विफल वर्ष रहा, तो उसमें हमें बड़ा दुख है। बाकी ही लोगों पे ही अगर महिला सम्मान है तो ये सिर्फ उन्हीं लोगों के लिए साबित होता है, क्योंकि आम जनता, आम गरीब महिलाएं और जो आम महिलाएं हैं उनके साथ कुछ भी हो, भाजपा को फर्क नहीं पड़ता। आप सीमांत क्षेत्र में देखें कि जो सिलेंडर गैस आप यहाँ हम धारचूला में रह के 1200-1300 का भरते हैं, वो हमारे जब सीमांत क्षेत्र में हम लेकर जाते हैं उसको 2500 से लेकर 3000 तक का वहाँ सिलेंडर पहुँचता है। उसके बाद आप ये देखें कि जो युवाएं बेरोज़गार हैं, अब उत्तराखंड प्रदेश हमने इसीलिए उत्तराखंड को अलग किया था कि क्योंकि छोटा सा राज्य बनेगा और उसमें सभी लोगों को रोज़गार मिलेगा, परंतु ऐसा आप देखने को नहीं मिल रहा है कि प्रत्येक व्यक्ति, प्रत्येक घर में आज हर युवा बेरोजगार है। भाजपा की सरकार एक वर्ष का जो खुशियाँ मना रही है, वो खुशियाँ न होकर के इस प्रदेश की दुर्दशा का प्रतीक है। ये उत्सव क्या उन लोगों के लिए है कि जो आपने जो लाठीचार्ज युवाओं पर किया, बेरोजगार अपनी लोकतांत्रिक तरीके से अपनी मांग कर रहे थे, उसके लिए आपने ये उत्सव मना रहे हैं, ये प्रश्न है। और साथ में जो पेपर लीक हुआ, भर्ती घोटाले हुए, इस एक वर्ष में तमाम घोटाले, जो भर्ती घोटाले हुए, पेपर लीक हुए, परसों पटवारी भर्ती घोटाला हुआ, इस सब के लिए जो है कि ये उत्सव मना रहे। अंकिता हत्याकांड पूरे देश में चर्चित हुआ, किरण नेगी कांड पूरे देश में चर्चित हुआ, महिलाएं असुरक्षित महसूस कर रही हैं। रोड में लोग अगर लोकतांत्रिक तरीके से अपना विरोध प्रदर्शन करना चाहता है तो उसके ऊपर लाठियाँ बाजी जा रही है, उसके ऊपर एलिगेशन लगाए जा रहे हैं। सदन में खुद सदन के नेता, जो भाजपा की जिम्मेदारी होती है सदन चलाने की और इस प्रदेश को नीति निर्धारण करने की, वो खुद जो है विपक्षी लोगों पर आरोप लगाकर प्रदर्शन कर रहे हैं। नीचर सिंह धामी की सरकार ने कैबिनेट में घोषणा की है कि हम जो है इस प्रदेश में शराब की कीमत को कम करेंगे और घर घर शराब पहुंचाएंगे और युवाओं को पिलाएंगे और इस प्रदेश के भविष्य को पूरे ढंग से जो है बर्बाद करेंगे। ये जो है प्रदेश सरकार का एजेंडा है और कांग्रेस जो है इसका पूरा विरोध करेगी।